بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. سلسلة تفسير کی یہ ساتویں نشست ہے، اور انشاءاللہ اس نشست میں سورة النازعات کی آیت نمبر 8 اور 9 کی تفسیر ہوگی انشاءاللہ. اللہ سبحانہ وتعالی نے ارشاد فرمایا کہ جس دن قیامت واقع ہوگی اور اس دن کا جو خوفناک منظر ہے، اس دن صورتحال ایسی ہوگی کہ قلوب یومئذ واجفہ ابصارها خاشعہ، قلوب یومئذ واجفہ ابصارها خاشعہ. ان دو آیتوں میں اللہ سبحانہ وتعالی نے اس دن کی جو ہولناکی ہے، اس دن کا جو دل دہلا دینے والا جو منظر ہے، اس وقت کفار کی کیا حالت ہوگی، اس کا ذکر اللہ رب العالمین نے ان دو آیتوں میں بیان فرمایا ہے. قبل اس کی کہ ان دو آیتوں میں وہ جو منظر ہے جو اللہ نے بیان فرمایا ہے اس کو میں ذکر کروں، اس سے پہلی والی آیتوں سے متعلق دو باتیں رہ چکی ہیں، وہ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. پہلی بات یہ ہے کہ یہ جو سورۃ النازعات کا جو آغاز ہے، جس میں اللہ سبحانہ وتعالی نے ملائکہ کی قسم کھائی ہے، والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا والسابقات سبقا فالمدبرات امرا، یہ جو آیات ہیں سورۃ النازعات کا جو آغاز ہے، قطع نظر اس کے کہ اس سے مراد ملائکہ ہیں یا اس سے مراد جو دیگر چیزیں ہیں جس کا ذکر امام طبری رحمہ اللہ نے ذکر فرمایا ہے، اس کی وسعت میں سبھی چیزوں کو بھی رکھ لیں تو پھر والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات امرا، یہ جو آیات ہیں جن میں اللہ رب العالمین نے صرف ملائکہ کی نہیں، ملائکہ کے ساتھ ساتھ جن جن چیزوں کی بھی اللہ تعالیٰ نے قسم کھائی ہے. امام طبری رحمہ اللہ نے کہا کہ یہ تو قسم ہے، تو اس کا جواب قسم کہاں ہے، یعنی جواب قسم کہاں، کون سی آیت کریمہ ہوگی، یہ کون سی آیت کریمہ کا حصہ ہوگا. ابن جریر الطبری رحمہ اللہ نے کہا کہ کچھ اہل علم نے کہا، علماء بصرہ میں سے، کہ اس کا جواب قسم وہ آیت کریمہ ہے جو اس سورے کے وسط میں ہے، ان فی ذلک لعبرۃ لمن یخشا. لیکن ابن جریر الطبری رحمہ اللہ نے اس سلسلے میں کہا کہ یہ نہیں ہو سکتا. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ ابن عطیہ رحمہ اللہ نے کہا کہ جواب قسم اس قدر دور ہے، اس کا وہ جواب قسم ہونا ہی جو ہے بعد ہے، کہا کہ یہ بعید ہے، یہ دور کی بات ہے کہ جو اس آیت کریمہ کو اس کا جواب قسم مانا جائے. یعنی مقصود یہ کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ والنازعات غرقا، میں پیچھے دورانا نہیں چاہتا ہوں ساری چیزیں جو چیزیں گزر چکی ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان سب چیزوں کی جو قسم کھائی ہے ملائکہ کی، اور ان کے ساتھ ساتھ اس کی وسعت میں وہ ساری چیزیں آ جاتی ہیں جو سے ابن جریر الطبری نے ذکر کیا ہے رحمہ اللہ. سب کی قسم اللہ نے کھائی تو پھر ہوگا کیا، جواب قسم کیا ہے، جواب قسم کیا ہونا چاہیے؟ ایک تو وہ آیت کریمہ بتائی گئی ہے، لیکن اس آیت کریمہ سے متعلق اہل علم اس کی جو بڑی تعداد ہے اطمینان کا اظہار نہیں کی ہے. اس کا جواب قسم کیا ہے؟ ابن جریر الطبری ہوں رحمہ اللہ، اور ہمارے قریب کے علماء میں سے ابن عاشور ہوں، اور ان سے پہلے کے بھی علماء ہوں، ابن عطیہ وغیرہ رحمہم اللہ اجمعین، ان سبھی اہل علم نے کہا کہ جواب قسم یہاں پر بیان نہیں کیا گیا ہے، اس لیے کہ وہ بات ذہن میں آ ہی جاتی ہے. یعنی یہ جو اللہ سبحانہ وتعالی نے ان سب ملائکہ کی قسم کھائی ہے، یہ بتانے کے لیے کہ لتبعثن ولتحاسبن، کہ پھر ہوگا یہ کہ تم کو دوبارہ پیدا کیا، دوبارہ زندہ اٹھایا جائے گا، دوبارہ تمہاری روح کو لوٹا دیا جائے گا، تمہیں قبروں سے نکالا جائے گا، اٹھایا جائے گا، اور پھر تمہیں بالکل زندہ صحیح سالم بنایا جائے گا، اور تمہارا محاسبہ ہوگا، حساب کتاب ہوگا. یہ اس کا جواب قسم ہے جو وہاں پر مذکور نہیں ہے، ابن جریر الطبری رحمہ اللہ نے کہا، چونکہ یہ بات ذہن میں آ ہی جاتی ہے. یہ جو باتیں بتائی جا رہی ہیں اس کا لازمی تقاضا یہی ہے کہ تمہیں دوبارہ زندہ کیا جائے گا،
यही मकसूद है, वरना मलाइका ये सब क्या क्या करते हैं ये एक खबर के हद तक देना मकसूद नहीं है, ये एक खौफ दिल में खौफ डालना मकसूद है, हैबत डालना मकसूद है, उस दिन की संगीनी बताना मकसूद है। तभी तो अल्लाह ने इन सब चीज़ों की कसम खाई है। उसका लाजमी नतीजा यही है कि अल्लाह सुबहान व तआला तुम्हें दोबारा ज़िंदा किया जाएगा। तभी तो इसके जवाब कसम में उन लोगों ने कहा कि अईदा कुन्ना इज़ामन नखिरा قالوا تلك اذا كره خاسره। इंशाल्लाह उसका जिक्र मैं अभी इस आने वाली नशीस में, इसके बाद वाली नशीस में करूँगा इंशाल्लाह। कहने का मकसद ये है कि इसका जवाबी कसम जो है वो महजूफ है। वो महजूफ इसलिए है कि वो सामईन को वो ये आयतें सुनने के बाद कि वन्नाज़ियात गरका वन्नाशितात नशता वस्साबिहात सबहा फस्साबिकात सबका फलमुदब्बिरात अमरा, ये जो आयतें हैं ये आयतें सुनने के बाद एक सामे को, एक सुनने वाले को, एक पढ़ने वाले को दिल में बात आ ही जाती है कि इससे मकसूद ये बात हमें बताई जा रही है कि हमें दोबारा ज़िंदा किया जाएगा, हमें ख़बरों से निकाला जाएगा, हमारा हिसाब किताब होगा, हम फिर हमें हमारा बासपूस होगा और हमें खड़ा किया जाएगा। यही बातें वहाँ पर मकसूद हैं, यही उसका जवाब कसम है। ये एक बुनियादी बात है। एक दूसरी बुनियादी बात ये है कि यहाँ जवाब कसम महदूफ है यकीनन, लेकिन इस जवाब कसम में कहीं पर भी लाम दाखिल नहीं हुआ है। अरबी ज़ुबान के कायदे के अतबार से जवाब कसम पर लाम दाखिल होता है। मिसाल के तौर पर देखिए आप, अल्लाह सुबहानहु व तआला ने बयान फरमाया सूरतुल अंबिया में, मैं सूरतुल अंबिया की या किसी और सूरे की मिसाल कोई खींच तान करके देने की बात नहीं है, बस बरसबीर मिसाल ये मिसालें आपके सामने रख रहा हूँ, वरना ये आम कायदा है और कुरान मजीद में इसकी आपको बेशुमार आयतें मिल जाएंगी। मिसाल के तौर पर देखिए सूरतुल अंबिया में अल्लाह सुबहानहु व तआला ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम का किस्सा बयान फरमाया, उसमें कहा वतल्लाहि लअकीदन्न असनामकुम बाद अन तुवल्लू मुदबिरीन। वतल्लाहि, कसम खाने के बाद जवाब कसम में लाम दाखिल होता है, लअकीदन्न असनामकुम बाद अन तुवल्लू मुदबिरीन। एक और आयत में आपको बता देता हूँ, मिसाल के तौर पर सूरतुल हिज्र में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया बिल्कुल अवाखिर में, फवरब्बिका लनसअलन्नहुम अजमाइन। अल्लाह सुबहानहु व तआला ने कसम खाई और जवाब कसम में लनसअलन्नहुम अजमाइन में लाम दाखिल है। जवाब कसम में जो लाम दाखिल होता है बुनियादी तौर पर कायदा ये है कि यानी कसम और जवाब कसम में मुआलात हो, यानी क़ुर्बत हो, उसके अलल फौर जवाब कसम हो। कसम और जवाब कसम में अगर बोध हो, दूरी हो और दरमियान में दीगर बातें हों तो फिर ऐसी सूरत में जवाब कसम पर लाम दाखिल नहीं होता है। जिस तरह से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया सूरतुल बुरूज के आगाज़ में वस्समाई ज़ातिल बुरूज वल यौमिल मौऊद व शाहिदी व मशहूद कुतिला कुतिला अस्हाबुल उक़दूद, ये जो जवाब कसम है देखिए इस पर लाम दाखिल नहीं है। दरअसल बात क्या है कि एक बात महजूफ होती है और जवाब कसम दूर होने की वजह से उस पर लाम दाखिल नहीं होता है, ये आम कायदा है अरबी ज़ुबान में। इसी बुनियाद पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वन्नाज़ियात गरका वन्नाशितात नशता वस्साबिहात सबहा फस्साबिकात सबका फलमुदब्बिरात अमरा यौम तरजुफुर राजिफा तत्बउहा अर्रादिफा, तो जवाब कसम काफ़ी दूर है उस आयात के मुकाबिल, इस वजह से उस पर लाम दाखिल नहीं है। जो लतुबअसुन्ना या लतुहासबुन्ना, ये दोनों जो है उसका जवाब कसम माना जाएगा। मकसूद ये है कि तुम्हें दोबारा उठाया जाएगा और तुम्हारा हिसाब किताब होगा। बहरहाल आज की जो आयत हैं जिसकी तफसीर की जाएगी वो आयत नंबर 8 और आयत नंबर 9 है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कुलूबुन यौमा इज़िन वाजिफा। कुलूबुन, कुलूबुन यानी कुछ ऐसे दिल होंगे, कुछ ऐसे दिल होंगे। कुलूबुन ये जो नकिरा है, ये जो नकिरा है, नकिरा यहाँ पर तकसीर के लिए है यानी कसरत बताने के लिए, यानी बड़ी तादाद में दिल ऐसे होंगे, एक तो ये बताने के लिए। दूसरा कुलूबुन के ज़रिए से ये बात भी मालूम होती है कि इसमें यानी एक नौ बताने के लिए, यानी अरबी ज़ुबान में जब कोई इस्म नकिरा होता है तो उसमें एक चीज़ ये मकसूद होती है कि कुछ दिल, बाज़ दिल ऐसे होते हैं। मकसूद यहाँ पर यह है कि कुफ़ार के दिल हैं। इस नकिरा इस्म के ज़रिए से ही ये बात मालूम होती है कि कुछ दिल ऐसे भी होंगे जो मुसलमानों के दिल हैं, जो अहले ईमान के दिल हैं, जिनको इत्मीनान नसीब होगा, जिनके दिल को करार मिलेगा। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि कुलूबुन, कुछ दिल ऐसे होंगे जो कि बड़ी मिकदार में होंगे, और वो नकिरा तकसीर के लिए है, यानी बड़ी मिकदार में उस दिन ऐसे दिल होंगे यौम दिन यानी क़्यामत के दिन। वाजिफातुन, यानी वाजिफातुन के माने आते हैं यानी खाइफातुन के माने में, इब्न अब्बास और क़तादा इब्न दियामा सदोसी और इस्माइल अस्सुद्दीन, इसी तरह से अब्दुर्रहमान इब्न ज़ैद रहमहुल्लाह अजमाइन, इन सब असहाब इल्म ने कहा कि खाइफतुन वाजिफतुन के माने आते हैं खाइफतुन के। अरबी ज़ुबान में वजफ़ा के माने आते हैं
वजफ़ा यजीफ़ु वजीफ़न वजूफ़न, इसकी माने आते हैं यानी एक तो खौफ, खौफ के साथ साथ एक तरह की बेकरारी यानी इत्मीनान की कमी, बेचैनी जिसे कहते हैं, यानी डर भी हो और एक तरह की बेचैनी भी हो, यानी पता नहीं अब क्या सूरत हाल होगी, यानी ऐसे मालूम होता है कि मैं फंस चुका हूँ, निकलने का कोई रास्ता नहीं है। एक तो खौफनाक मंजर भी है, डर भी है और सुकून नामी कोई चीज़ नहीं है, यानी मतलब ये कि मैं ही शिकार हो रहा हूँ अभी, यानी हादसा अब मुझसे ही निमटने वाले हैं, मुझे ही सामना करना है। एक तरह की जो बेकरारी और बेचैनी के साथ जो खौफ जो रहता है उसके लिए लफ्ज़ है, यानी धड़कने वाला दिल, यानी कुछ दिल ऐसे होंगे उस दिन, कुछ ऐसे दिल होंगे जो जो धड़क रहे होंगे, यानी खौफ की वजह से, डर की वजह से, नसरुल्लाह अलैहि वसल्लम, ये कुफ्फार के दिल होंगे, जबकि इनके मुकाबिल कुलूबुन ही से ये बात मालूम होती है कि उसके मुकाबिल ऐसे भी दिल होंगे जिनको अल्लाह सुबहान व तआला इत्मीनान अता करेगा। हालांकि अगर आप आयतें पढ़ते हैं, कुरान मजीद का मुताला करते हैं, अहादीस रसूल पढ़ते हैं जिनमें क़यामत के हौलनाक मनाजिर बयान किए गए हैं, अहले ईमान को भी एक खौफ लायक होता है जब कब्रों से निकाला जाता है, एक तरह का डर रहता है, खौफ रहता है, क्योंकि सुबहान अल्लाह अज़ीम, एक मुसलमान एक मुवाहिद भी उसके पास नेकियां भी हैं लेकिन उसके पास गुनाह भी हैं। ये आम इंसानों की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, अंबिया अलैहिस्सलाम के दिलों में भी एक तरह की हैबत होगी, वो एक तरह का खौफ होगा, वो एक अलग खौफ है, लेकिन ऐसा खौफ जो कुफ्फार को होता है वो सुभान अल्लाह अज़ीम वो मुसलमानों को नहीं होगा, उससे अल्लाह ताला अहले ईमान को बचाए रखेगा यकीनन। वमताज़ुल यौमा अय्युहल मुजरिमून, अल्लाह सुबहान व तआला अहले ईमान को इस इनकी सारी कैफियत से मुमताज़ रखेगा। उसमें से एक ये भी है कि कुलूबुन यौमा इज़िन वाजिफ़ा, उस दिन इनके जो दिल हैं वो धड़कते होंगे, डर के मारे एक तरह की बेचैनी इनके दिल में होगी, ये ख़ुद एक मुस्तकिल इनके साथ लगा हुआ डर है। अल्लाह सुबहान व तआला ने उसके बाद फरमाया कि अबसारुहा खाशिया, अबसारुहा खाशिया यानी इनकी जो निगाहें, अबसारुहा से मुराद ये है कि अबसारु असहाबिहा, यानी वो जो कुफार हैं उनकी आंखें, तो गोया कि उनकी आंखों का ही डर बताया गया है। एक तो शख्सियत के साथ साथ उनकी आंख में जो खौफ है वो ख़ुद एक बतलाना मकसूद है कि अबसार हुआ खाशिया, उनकी निगाहें झुकी हुई होंगी डर के मारे, यानी अरबी ज़ुबान में खशा के माने जो आते हैं उसके माने सिर्फ डरने के नहीं आते हैं, वरना खौफा उसके माने भी डर के आते हैं, खशिया उसके माने भी डर के आते हैं, लेकिन खशा के माने जो डर के आते हैं वो ऐसा डर जो दिल में इंसान का जो डर होता है वो उसकी कैफियत उसकी आँख से, उसके बदन से, उसकी ज़ुबान से, उसकी आवाज़ बता दे कि डरा हुआ है, उसकी निगाहें बता दें कि वो डरा हुआ है, ये मकसूद होता है खशा के अंदर। अल्लाह सुबहानहु व तआला ने फरमाया कि अबसारुहा खाशिया, खाशिया यानी जलीलतुन के माने में, यानी उसकी निगाहें नीचे की तरफ होंगी, डर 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 अच्छी तरह लग रहा होगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया सूरतुल कमर में खुशान अबसारुहुम यखरुजून मिनल अजदाथ कअन्नहुम जरादुम मुंतशिर, कअन्नहुम जरादुम मुंतशिर वो एक अलग बात है, ये कब्रों से ऐसे निकल करके आएगी पूरी इंसानियत के, जो है ऐसे मालूम हो रहा है कि जो जो, जो, जो मखसूस किस्म की जो टिड्डियाँ होती हैं जो पल भर में फ़ज़ा में वही नज़र आते हैं, पीछे का मंजर जो क्या नज़र नहीं आता, इतनी बड़ी मकदार में लाखों की तादाद में आ जाते हैं, वो एक उनके निकलने का खुरूज करने का एक मंजर है। लेकिन जो कुफ़ार होंगे अल्लाह ने कहा कि खुशान अबसारुहुम, यानी उनकी आँखें झुकी हुई होंगी, डर बिल्कुल नुमाया रहेगा। अल्लाह सुबहानहु व तआला ने फरमाया सूरतुल कलम में कि खाशियातन अबसारुहुम तरहक़ुहुम ज़िल्ला, सूरतुल गाशिया में अल्लाह ने कहा हल अताक हदीथुल गाशिया वजूह यौमा इज़िन खाशिया, इन सब आयात में यही बताना मकसूद है कि वजूह यौमा इज़िन बासिरा, अल्लाह सुबहानहु व तआला ने सूरतुल क़ियामा में कहा बासिरा, यानी गोया कि तगैर नज़र आएगा उनके चेहरों पर कि ये डरे हुए हैं, ये नसरुल्लाह सलामा, एक तरह से हम आज एक मुजरिम को देखते हैं जो एक मुजरिम बड़ा हो और बड़ा मुजरिम हो, उसका जुर्म वाज़े हो चुका हो, वो ख़ुद उसका मोतरीफ़ हो और उसको पकड़ा जा चुका हो और उसे मालूम हो कि इसे बहुत बड़ी सज़ा मिलने वाली है, चेहरे पर कहाँ कहाँ से खुशी रहेगी उसकी, हरगिज़ भी नहीं, डरा हुआ रहेगा, सहमा हुआ रहेगा, तो ये बिल्कुल कुफार की इतनी ख़तरनाक हालत होगी। अल्लाह सुबहान व तआला ने फरमाया कि इनकी आँखें खुद बता रही हैं कि कितने डरे हुए हैं, वतराहुम युरदून अलैहा खाशिईन मिन अज़्ज़ुल यनज़ुरून मिन तरफ़ खफ़ी, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह शूरा में बयान फरमाया कि यनज़ुरून मिन तरफ़ खफ़ी, बिल्कुल एक टेढ़ी आँख से इधर उधर करके देखेंगे, कुछ देखना मतलब ये कि इतनी हैबत इनके चेहरों पर होगी, नसरुल्लाह सलामा, बल्कि आवाज़ तक दबी हुई होगी। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह ताहा में बयान फरमाया यौमा इज़िन यत्तबिउना अद्दाइया ला इवाजा लह वखशअतिल अस्वातु लिर्रहमान वखशअतिल अस्वातु लिर्रहमान फला तस्मअ इल्ला हमसा,
यानी आवाज़ तक इनकी दबी हुई होगी, यानी अच्छे से गुफ्तगू नहीं कर पाएंगे। हालांकि इस आयत करीमा की वसात में सब सब इंसानियत आ जाती है, अंबिया भी आ जाते हैं, लेकिन आयत का सियाक जिन ख़ास तौर पर बता रहा है कुफार पर जो संगीनी होगी और उन पर एक तरह के मार पड़ती है इन आयतों से, जिसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि उनकी आवाज़ तक दबी हुई होगी, आवाज़ भी निकल नहीं रही होगी उनकी। لا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون انما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الابصار। ये सब आयतें बता रही हैं कि अंदरूनी तौर पर इनके दिल में जो जो खौफ है, जो दहशत है, वो तो है ही, इनकी आंखें, इनका चेहरा, इनका बदन, इनकी आवाज़, इनके हाथ पैर, यानी वो कपकपाहट, वो लर्जा जो तारी होता है इनके बदन पर, अच्छी तरह नुमाया होगा कि एक काफिर है, एक मुजरिम है, एक अल्लाह का नाफरमान है, नसरुल्लाह अलैहि वसल्लम। ये चीज़ बहुत ही बदतरीन चीज़ होती है। तो अल्लाह सुबहान व तआला ने कुफार से मुतालिक बात बयान फरमाई कि कुलूबुन यौमाइज़िन वाजिफा, उस दिन कुछ ऐसे दिल होंगे जो धड़क रहे होंगे खौफ की वजह से, बेचैनी की वजह से, उन्हें जिनके पता हो चुका होगा कि अब उनकी सूरत हाल क्या है। इसीलिए यानी आज हम महसूस करते हैं कि हमसे कोई नातानी हो जाती है, कोई चूक हो जाती है, और जो हमको गिरफ्त कर सकता है, जो हमारा मुहासबा कर सकता है, जो हमें गिरफ्त करके पूछ सकता है क्यों ऐसे आपने किया, बल्कि इतना ही नहीं, एक शरीफ आदमी, एक बड़ा आदमी भी, उससे भी कुछ मामला हो जाए और उसके नौकर चाकर, उसके मातहत भी अगर उसे उस मंज़र में देख लें जो वो पसंद नहीं करता है, कतई नज़र मामला कोई भी हो, किसी भी नौयत का हो, तो जो दिल में उसकी एक दहशत आती है, जो आंख से आंख मिलाने की कुव्वत नहीं रखता है, नसअलुल्लाह अस्सलामा, उस वक्त का मामला क्या होगा जबकि सिर्फ रब्बुल आलमीन ही, लिल्लाहिल वाहिदुल कहार, सिर्फ रब्बुल आलमीन ही होगा जो मुआखजा करेगा, मुहासबा करेगा, फिर उसके बाद मुआखजा करेगा, और कोई किसी का नहीं होगा। यौम ला तमलिकु नफ्सुन लिनफ्सिन शैआ वल अम्रु यौमइज़िन लिल्लाह। इन आयतों के ज़रिए से अल्लाह सुबहानहु व तआला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अपनी नबूवत का ऐलान फरमाए और लोगों के सामने लोगों को दावत दी, अल्लाह की तरफ बुलाया, और आपकी बातों को लोगों ने मजाक में लिया, आपकी तकदीब की, अल्लाह सुबहानहु व तआला की बातों को अनसुनी किया, कुरान मजीद के कलाम से मुतासिर तो हुए लेकिन ईमान नहीं लाए, और उसे एक सहर और जादू से ताबीर करके लोगों को मनवाना शुरू किया। ऐसे में इन आयतों की जो तासीर है, यानी पढ़ते रहें तो आदमी उसमें गर्क हो जाता है, और फिर जो उसका जवाबुल जवाब आदमी के पास नहीं है। अल्लाह सुबहानहु व तआला गोया कि इन आयतों के ज़रिए से उनकी अक्लों से अपील की है, उन्हें उनके दिलों में डर डाला है कि वो मुतकब्बिर ना बने, वो जो है अल्लाह सुबहानहु व तआला के नाफरमान ना बने, वरना जो है कोई हैसियत नहीं रहेगी, बल्कि ऐसे लोग हो जाएंगे कि आज तो जो तुम अपने आप को इतने बड़े समझते हो, या जो है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या क़तई नज़र आप की आज के एक मुबल्लिग़, एक दाई किसी के सामने तौहीद को बात पेश करता है, उसके सामने उसका जो उसलूब, उसका जो अंदाज़ होता है, वो आज एक मुतकब्बिराना अंदाज होता है। आज देखिए आप, मैं आपको एक बात बताता हूं, आज दावत तबलीग का जो खास तौर पर अंदाज़ है, लोगों ने बड़े पैमाने पर एक ही सूरत इख्तियार करने की कोशिश करते हैं, एक बड़ा स्टेज सजा करके दो लाख लोगों को जमा करें, और जो है इसकी एक वीडियो बनाएं, और उसमें एक रटी रटाई तकरीर आके करें, और फिर जो है एक दबाव रहता है, भले ही कितनी ही आज़ादी दी जाए, एक आदमी खड़े होकर के सवाल करे, अपने अंदाज में सवाल करे, मखसूस अंदाज में, और उस सवाल का जवाब दे के उसे यूँ भेज दें, ये दावत तबलीग बहुत सस्ता काम है, बहुत आसान काम है, इस काम की तहकीर नहीं है, लेकिन ज़िंदगी का अगर इसी का कोई मशगला बनाता है, वो सामने वाले को मुतमईन नहीं कर पाता है, काने नहीं कर पाता है। आप जाइए, मुतअद्दिद किस्म के लोग होते हैं, कोई मुतकब्बिर किस्म का, कोई बिल्कुल सरदार किस्म का, और कोई किसी का कहीं का सरबरा, किसी स्कूल का, इदारे का, किसी मोहल्ले का, मुख्तलिफ होते हैं, कोई मालदार के अतबार से बड़ा ताजिर होगा, कोई ख़ानदानी एतबार से बड़ा होगा, उनके सामने जाइए, आँख में आँख मिला के बात करें, जो उसका तआमुल होता है उसके एतबार से आयतें जल्दी समझ में आती हैं, वरना जो है एक स्टेज पर मैं अपने हिसाब से हूं और मैं सामने वाले की कैफियत ना समझता हूं। इनफिरादी मुलाकातें अंबिया की होती हैं, तभी जाकर के ये चीजें नुमाया होती हैं, तभी जाकर के अपील करती हैं, आप समझा सकते हैं, काने कर सकते हैं, मुतअद्दिद आयतें पढ़कर के आप उसे मुतमईन करवा सकते हैं। ये जो हल्का काम है, ये बहुत हल्का काम है, किसी की तहकीर नहीं अमल की, लेकिन नतज के एतबार से, और खासकर नहज जो अंबिया का है वह यह कि अफराद को अफराद से जाकर के मिले, फर्दन मिले, और उसको उसके हिसाब से आयतें समझाएं, फिर उसका जो तहमुल होगा, तभी जाकर के आपके अंदर ये बात आएगी कि हाँ अंबिया के साथ ऐसे हुआ।
ये आयतें उसी वक्त पढ़ी जाएंगी, ये आयतें ऐसे लगेंगी अब आप पर नाजिल हो रही, अभी नाजिल हो रही हैं, ऐसे मालूम होगा कि अभी ये आयतें आपके सामने आ रही हैं। तो ये चीज़ें कहीं फौत हो जाती हैं जब हम आज इस तरह के माहौल को देखते हैं। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह सुबहान व ताला हमें इन आयतों को पढ़ने समझने और हमारे अंदर अल्लाह सुबहान व ताला का जो खौफ होना चाहिए, अल्लाह सुबहान व ताला से जो उम्मीद होनी चाहिए, अल्लाह सुबहान व ताला से जो मोहब्बत होनी चाहिए और क़यामत के दिन से मुताल्लिक़ जो यकीन और जवाब देने का जो एहसास होना चाहिए अल्लाह वो हमारे दिलों में पैदा फरमाएं। अल्लाह ताला हमारे दिलों को नरम करें और आखिरत के मुताल्लिक हमारे दिलों में अल्लाह ताला उसकी जो कैफियत है उसे समझने और उसके लिए तैयारी करने की अल्लाह ताला हमें सआदत नसीब फरमाएं। अल्लाह हमें नेक और सालेह बनाए। हमारे इस नशिस्त को अल्लाह सुभान व ताला हमारे असातिज़ा वालिदैन हमारे कुल मुआविनीन मुशाहिदीन और हमारे अहले खाना और हमारे लिए ज़खीरा आखिरत बनाएं। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।